हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स की ओर से आज मैं आपके लिए पेश करता हूं यामा नेचुरल साउंड एवी रिसीवर, जिसका मॉडल नंबर है RXV450 RSV450, जो कि गोल्डन कलर में मेरे पास एवी रिसीवर आया है, जिसमें आपको सनीमा DSP डिजिटल मिलता है और DTS सराउंड और डोल्बी डिजिटल साउंड प्रोसेस इसमें है। और आप इसमें 4 चैनल चला सकते हैं, चैनल ए, चैनल बी। फ्रंट में इसमें चैनल ए, चैनल बी स्पीकर चला सकते हैं, सराउंड और सबवूफर वगैरह। और बाकी आपको इनपुट में सिलेक्टर्स में इसमें मिलता है ट्यूनर, AM FM और ऑक्स वगैरह, और DVD VCD के, वीडियो VTR के ऑक्स कनेक्शन। और बेस्ट ट्रेबल कंट्रोलर के लिए इसमें टोन कंट्रोल इसमें प्रोलॉजिंग में दिया हुआ है। तो चलिए मैं इसको चला कर दिखाता हूँ, कुछ फंक्शन आपको और मैं बताता हूँ। पावर ऑन ऑफ करेंगे, यहाँ देख सकते हैं वॉल्यूम, ये इसका मेन वॉल्यूम है। और हम कोई गाना प्ले करते हैं। ये इनपुट देख सकते हैं आप, इनपुट से आप यहाँ से देख सकते हैं VCR के इनपुट, और ये Vaux और DTU केबल, जर्नल, DVD ऑटो, AMD CDR और ट्यूनर। ये इसका ट्यूनर, ये CD ऑटो। तो CD पे मैंने ऑक्स प्लेट चलाया है, देख सकते हैं। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी हस्ती है, पल दो पल मेरी जवानी है। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी। इको इफेक्ट के लिए आप यहाँ से इसको ऑन कर सकते हैं, देख सकते हैं ये म्यूज़िक। मैं पल दो पल का शायर हूँ। मुझसे पहले कितने शायर और खा कर चले गए। दोस्तों बहुत क्वालिटी की क्लियर आवाज़ है, और सराउंड इफेक्ट, इको इफेक्ट सब इसमें से आप इसकी परफॉर्मेंस देख रहे हैं, बहुत अच्छी क्वालिटी निकल रही है। वो भी एक पल का किस्सा थे, मैं भी एक पल का किस्सा हूँ। टोन कंट्रोल में दिखा देता हूँ। आप यहाँ से टोन कंट्रोल कर लेंगे, ट्रेबल, तो ट्रेबल की माइनस आप यहाँ से कर सकते हैं और प्लस यहाँ से कर सकते हैं। इसी तरीके से ये बेस को माइनस एंड बेस को प्लस कर सकते हैं। पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी। बाकी इसका टूनर में दिखा देता हूँ। यहाँ से आप फिर इसे टूनिंग कर सकते हैं, ये देख सकते हैं। ये शामी 6:30 बजे दुलारी ब्रदर्स ओनली ऑन जबरदस्त हिट 95 FM। अब गुलाटी ब्रदर्स के रैप सुनिए कभी भी कहीं भी, सर्च करें गुलाटी ब्रदर्स ऑन स्पॉटिफाई। यहाँ से देख सकते हैं स्पीकर A, स्पीकर B, दोनों चैनल इसके ओके हैं, मैं चेक कर चुका हूँ। ये A स्पीकर, बड़े अच्छे, ये CD के लिए। वाले कल कोई मुझको याद करे, क्यों कोई। बहुत शानदार क्लियर क्वालिटी है आवाज़ की इसकी। और आप वीडियो ऑक्स ले सकते हैं, फ्रंट पे ही इसके RC जैक दिए हुए हैं, लेफ़्ट एंड राइट ऑडियो के लिए और ये वीडियो के लिए। वीडियो ऑक्स में आप यहाँ से प्रेस करेंगे, मैं दिखा देता हूँ। ये VCR, ये Vaux, वीडियो ऑक्स, ये डिस्प्ले पे आएगा। उसके बाद आप यहाँ से भी इसमें आउटपुट ले सकते हैं, फ्रंट से देख सकते हैं, लेफ़्ट एंड राइट एंड वीडियो के लिए। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी क्वालिटी में, बहुत अच्छी कंडीशन में मेरे पास ये गोल्डन कलर में यामा नेचुरल साउंड एवी रिसीवर आया है। तो चलिए अब मैं इसकी बैक साइड और कनेक्शन आपको और दिखाता हूँ। देख सकते हैं इसकी बैक साइड। सबसे पहले दिखा देता हूँ, यहाँ 2 AC आउटलेट दिए हुए हैं, जिसमें आप कोई 2 प्रोडक्ट यहाँ से इसकी सप्लाई ले सकते हैं AC द्वारा। और यहाँ देख लेते हैं सराउंड के लिए लेफ़्ट एंड राइट सराउंड स्पीकर आप यहाँ से ले सकते हैं। और ये सेंटर के लिए, सबवूफर के लिए। और मेन स्पीकर में देख लेते हैं, मेन स्पीकर में फ्रंट पे
ए सेक्शन, ए चैनल में आप ये 2 स्पीकर मैंने लगाए हुए हैं, बी चैनल में आप 2 स्पीकर लगा सकते हैं। तो मेन स्पीकर तो ये आप 8 इंच, 10 इंच, 12 इंच आप इसमें आराम से लगा सकते हैं। और यहाँ सराउंड और सेंटर सबवूफर के लिए ये FM का एंटीना है, जो मैंने इस तरीके से यूँ ही अभी तो फ़िलहाल लगाया हुआ है। इसका एक सॉकेट आता है जो आप आसानी से मिल सकता है, लगा सकते हैं। और AM के लिए ग्राउंड और AM के लिए एंटीना। बाकी कंपोनेंट वीडियो प्रोसेस आप यहाँ से इसका ले सकते हैं। और ऑडियो के लिए ये, और मल्टी चैनल इनपुट के लिए जो मैं आपको प्रेस करके बता रहा था, जिस पे सिलेक्टेड इसके ऑक्स वगैरह के, वो आप यहाँ से ले सकते हैं इसमें। तो बाकी तो इसमें फंक्शन बहुत ज़्यादा होते हैं। और इसका मॉडल नंबर डाल के आप नेट द्वारा भी इसकी स्पेसिफिकेशन सारी निकाल सकते हैं, ले सकते हैं। और दोस्तों मुझे एक बात और शेयर करनी थी, इनका मेरे पास अक्सर रिमोट तो आता नहीं, तो बाकी आप गूगल द्वारा ऑनलाइन इसका रिमोट मार्केट से मंगा सकते हैं। इसका मॉडल नंबर डाल के सभी तरीके के रिमोट ऑनलाइन मिल जाते हैं, मॉडल नंबर केवल आपको डालना होगा। तो चलिए अब मैं इसकी प्राइस, इसके वाट और इसका वेट वगैरह भी आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों इसके वाट की बात करें तो इसमें 85 वाट पर चैनल है, जो कि टोटल 340 वाट का ये AV रिसीवर है। और 11 kg के आसपास इसका वेट है। और अब मैं आपको थोड़ी डायमेंशन इसकी बता देता हूँ, क्योंकि बहुत AV रिसीवर मेरे पास बहुत आते हैं, लेकिन इसकी डायमेंशन थोड़ी बड़ी है, थोड़ी अलग है, और वेट भी ज़्यादा है इसमें। तो चलिए दिखा देता हूँ। तो यहाँ से आप देख सकते हैं, ये है आपका 44 सेंटीमीटर। और लेंथ की बात करें तो ये 40 सेंटीमीटर, 14। बाकी इसकी बर्थ तो ये आप देख सकते हैं 38 सेंटीमीटर। तो देखा दोस्तों आपने, ये हमारा यामा नेचुरल साउंड AV रिसीवर RXV 450, बहुत अच्छी साउंड परफॉर्मेंस इसमें से आ रही है और फुल वर्किंग है। बाकी ये किसी भाई ने लेना हो, परचेज़ करना हो, तो मैं बहुत रिजनेबल प्राइस में इसको देता हूँ, केवल 12,000 ओनली, 12,000 रुपये का ही आपको मिलता है। इसको लेने के लिए आप मुझसे मिल सकते हैं या संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।